نحمده ونصلي على رسوله الكريم فما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سامعین ناظرین ہم محفل مسالمہ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج ہم مشاعرے میں محفل مسالمہ میں ایک نیا ذائقہ پیش کرنے کی کوشش کریں گے جو اس سے پہلے شاید نہ کیا گیا ہو اسی وجہ سے میں آج ابتدائی کلمات نہیں کہہ پاؤں گا میری مراد ہے کہ اس وقت ہمارے درمیان سید بریر عباس نقوی خانوادہ علم و ادب کے چشم و چراغ تصوف کے ماہر ایم فل کیا ہوا انہوں نے میرے نزدیک میں ان کے ایم فل کرنے کی ان کے علم کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں ہے وہ پی ایچ ڈی بھی کر جائیں گے جس طرح ایم فل میں ٹاپ کیا ہے وہ پی ایچ ڈی میں ٹاپ کر جائیں گے آج میری خواہش ہے کہ وہ امام حسین سید و شہداء جگر گوشہ بتول کی زندگی کے کسی ایک پہلو پہ روشنی ڈالیں اختصار کے ساتھ جناب سید بریر عباس نقوی صاحب سے التماس گزار ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی محمد و آبائے محمد و آل محمد احباب ہر جذبہ اپنے وجود کے ثبوت کے لیے اظہار کا محتاج ہوتا ہے سبحان اللہ وہ جذبہ جو محروم اظہار ہو جو اپنا اظہار نہ کر سکتا ہو دراصل اس کا وجود ہی متنازع قرار پاتا ہے سبحان اللہ ہم لوگ ہم انسان جو اس خاکی وجود کے اندر مختلف انواع کے جذبات کا ایک مجموعہ رکھتے ہیں ہم ان جذبات کا اظہار کر کے اپنے باطن کی کیفیت آشکار کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ جذبہ ہماری محبت کا جذبہ ہو محبت سے بڑھ کر وہ کوئی نفرت کا نفرت سے بڑھ کر ہم بھلے مودت کا اظہار کریں یا محبت کا اظہار کریں یا کسی کے ساتھ نفرت کا اظہار کریں ہمارا اظہار دراصل ایک ذریعہ ہے اس جذبے کو پیش کرنے کا جو ہمارے باطن میں موجود ہوتا ہے اب ہم سب لوگ جو داعیان اسلام ہیں جنہوں نے نہ صرف مرنا اسلام سے سیکھا ہے ہم لوگ جینا بھی اسلام سے سیکھتے ہیں ہم اپنی زندگی کے نجی مسائل ہوں ہمارے معاملات اور مناکحات ہوں ہم ہر جذبے کے اظہار کے لیے اسلام سے رہنمائی لینے کی کوشش کرتے ہیں ہم اسلام سے سیکھتے ہیں کہ ہم نے کسی سے محبت کس طرح کرنی ہے ہم اسلام سے سیکھتے ہیں ہم نے کسی سے نفرت کس طرح کرنی ہے ہم نے امن سے اگر معاشرہ تشکیل دینا ہے تو کس طرح دیں گے اگر ہم حالت حرب میں ہیں ہم نے کسی سے جنگ کرنی ہے تو ہم اس نفرت کا اظہار جنگ میں کس طرح کریں آج کی یہ محفل جس جذبے کے اظہار کے لیے منعقد کی گئی ہے وہ جذبہ ہے مودت و غم حسین علیہ السلام ہم اپنے اس باطنی جذبے کو اس باطنی کیفیت کو اظہار کے پیرائے میں پیش کر کے ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ دراصل بباطن ہم حسینی ہی ہیں اب جب ہم ہر چیز کی رہنمائی اسلام سے لیتے ہیں اور اسلام جو اپنی بنیادوں کے اعتبار سے قرآن اور سنت رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام پر کھڑا ہے ہم کو اپنے ہر عمل کا اپنی ہر عبادت
अपनी हर रियाजत का जवाज इन्हीं दो मनाबे से लेना पड़ता है। हम किसी इजहार को, किसी अमल, किसी फ़ेल, किसी इबादत या रियाजत को तब तक दायरा इस्लाम में शामिल नहीं समझ सकते जब तक उसके जवाज और उसके रेफरेंस के तौर पर हम ये मनाबे और मसादर पेश ना कर सकें। आज हम जब मौद्दत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और ग़म इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जज्बे के इजहार के लिए इकट्ठे हुए हैं तो हमें देखना ये पड़ेगा कि इन्हीं दो मसादर, इन्हीं दो मनाबे, हमारी जो नसूस क़तिया हैं उनमें ग़म हुसैन के इजहार के मुतल्लिक़ क्या रहनुमाई मिलती है। यहाँ पर मैं एक वाक़या पेश करना चाहूँगा। उलूमुल हदीस से वाकिफ़ साथी जानते हैं कि अलामा ज़ाहबी का मकाम उलूमुल हदीस में क्या है। तारीख़ुल इस्लाम में अलामा ज़ाहबी, अल मुस्तदरक में अलामा हाकम नैशापुरी, अल बिदाया व नहाया में इब्ने कसीर, तारीख़ मदीना व दमिश्क में इब्ने असाकर और इसके अलावा अलामा हैसमी, अलामा मुत्तकी हिंदी, कसीर तादाद में हदीस के मनाबे में ये वाक़या पेश किया जाता है। वाज़े रहे कि ये वाक़या मैं कोट करने लगा हूँ इस वजह से कि जो जज्बा ग़मे हुसैन या मुअद्दत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सूरत में हमारे सीने में मौजूदन है, हम अगर उसका इजहार करना चाहें तो किस तरह कर सकते हैं कि हमारी नसूस क़तिया, कुरान और सुन्नत हमारे उस इजहार को ओन करें, उसको अपनाएं, उसके मुतलक रहनुमाई फराहम करें। हज़रत उम्मे सलमा उम्मुल मोमिनीन, हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा से ये रिवायत वारद होती है। आप इरशाद फरमाती हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मेरे यहाँ खेल रहे थे और जनाब नबी अकरम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और आप अंदर चले गए और एक ख़ूबसूरत जुमला इरशाद फरमाया कि देखो हुसैन को रोने मत देना, इसके रोने से मुझे तकलीफ़ होती है, और आप ये इरशाद फरमा कर अंदर चले गए। थोड़ी देर बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ज़िद की कि मैंने अपने नाना जान के पास जाना है। मैंने जो जितनी भी अहदीस की कुतब के हवाले दिए हैं उन सब में ये रिवायत मौजूद है, थोड़े थोड़े अल्फाज के मुख्तलिफ होने के साथ। थोड़ी देर बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भी ज़िद की कि मैंने अपने नाना जान के पास जाना है। जनाब उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि मैंने रोकने की कोशिश की, लेकिन चूँकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक नबी अकरम का फरमान था कि हुसैन को कभी भी मेरे पास आने से न रोको। आप लोगों के हुजूर वो वाक़या यकीनन आप के जहन में होगा कि जनाब नबी अकरम अलैहिस्सलाम जब हालत नमाज में थे तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आकर आपकी पुश्त पर सवार हुए और आपने मना ना फरमाया। इसी तरह ये भी, यानी इससे हमें एक इशारा मिलता है कि जनाब नबी अकरम अलैहिस्सलाम वो भले दुनिया के मामलात में मसरूफ़ हों या वो आसमानी मामलात में मसरूफ़ हों, वो इबादत और रियाजात में हों या मना के हाथों मामलात में, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हर सूरत में आपके पास जाने की इजाज़त थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जनाब उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा से जुदा होकर जनाब नबी अकरम के पास तशरीफ़ ले जाते हैं अंदर। अब यहाँ पर उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा ये रिवायत फरमाती हैं, वो कहती है थोड़ी देर बाद मुझे जनाब ख़त्म मरतबत के गिरिया करने की आवाज़ आई, मुझे उनके बुलंद रोने की आवाज़ आई। यानी नबी अकरम अलैहिस्सलाम की गिरिया की आवाज़ इस कदर बुलंद थी कि वो कमरे से बाहर सहन तक आ रही थी। जनाब उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा फिर इरशाद फरमाती हैं कि मैं तड़प कर गई कि आखिर क्या हुआ जो जनाब नबी अकरम अलैहिस्सलाम इस अंदाज से गिरिया फरमा रहे हैं। मैंने सबब पूछा तो जनाब नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि उम्मे सलमा, आसमान से आज वो फरिश्ता मेरे पास आया है जो आज से कबल कभी ज़मीन पर नहीं उतरा। उस फरिश्ते ने मुझसे इज़्ज़न लिया है, मेरे पास आया है और हुक्म खुदा से उसने इजाज़त तलब करके मुझे कहा है कि मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक आपको कुछ बताना चाहता हूँ, इजाज़त बख्शें। जनाब ख़त्म मरतबत अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि उस फरिश्ते ने मुझे ये बताया कि आपके इस बेटे को, आपके इस नवासे को दश्ते करबला में बेगोरो कफन छोड़ा जाएगा और इनको प्यास और भूख की हालत में शहीद किया जाएगा, और मैं ये वाक़या सुनकर गिरिया कर रहा हूँ।
इससे पहले एक और रिवायत अयोन अखबार और रज़ा में पेश की जाती है, उसमें है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अभी 1 साल के थे और 1 साल के नहीं हुए थे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा अपनी गोद में उठा कर लाई और जनाब नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने अपनी गोद में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को लिया और आपकी कान में सरगोशी फरमाई, दाएं कान में और बाएं कान में सरगोशी फरमाई। इससे मुहद्दिसीन अखज़ करते हैं कि शायद आप अलैहिस्सलाम ने अज़ान व अकामत कही। ताहम उस सरगोशी के बाद जनाब नबी अकरम अलैहिस्सलाम ने हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा को मुखातिब होकर फ़रमाया, अस्मा तुम्हें एक बात बताऊँ, अगर तुम उसको झेल सको। जनाब अस्मा ने अपना दस्त तलब दराज किया और कहा आका इरशाद फरमाएं। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक जनाब नबी अकरम ने फरमाया कि दश्त नैनवा में मेरे इस बेटे को भूख और प्यास की हालत में शहीद किया जाएगा और आप इस कदर रोए कि आपके अश्क मुबारक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रुखसार पर गिरना शुरू हो गए। अब एक जज्बा उसी लफ्ज़ उसी लम्हे उसी सतर को मैं जिसको मैंने सरनामा कलाम बनाया था कि जज्बा अपने वजूद को साबित करने के लिए इजहार का मोहताज होता है। हम लोग जो दायान मुअद्दत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं, जो दायान गम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं, अगर तो हम गम हुसैन और मुअद्दत हुसैन अलैहिस्सलाम के जज्बे का दावा करते हैं और उस दावे के जवाब में अगर इजहार नहीं कर पाते तो हमें उस जज्बे पर नज़रसानी करने की ज़रूरत है। हमारा जज्बा हमारे लफ्ज़ की सूरत में हो सकता है, हमारा जज्बा हमारी आह की सूरत में बयान हो सकता है, हमारा जज्बा एक दूसरे से गले मिलकर गम का इजहार करने से हो सकता है। हर गुलेरा रंगो बुए दीगर अस्त, हर इंसान का तरीका इजहार मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन लाजिम है कि जो जज्बा उसके बातन में खुदा ने वदियत किया है उसका इजहार वो करे। मैं यहाँ पर इस मुख्तसर सी तमहीद के बाद शुक्रगुजार हूँ जान साहब का कि उन्होंने मुझ नाचीज़ को ये दावत दी और इस काबिल समझा कि मैं उनके पास बैठकर अपने चंद लफ्ज़ आप लोगों के हुजूर पेश कर सकूँ। सलाम के चंद अशार पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ कि खुदा मेरा और दीगर शुरका जो भी यहाँ पर अपना अपना कलाम पेश करेंगे, जो वो अपने लफ्ज़ों की सूरत में अपने जज्बों का इजहार करेंगे, मेरा मालिक एक एक हर्फ को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और जज्बे के इस इजहार को हमारा तोशा आखरत बनाए। हाँ जी, अर्ज़ किया है कि शब्बीर जुज्वे पैकर खैरुल अनाम है। शब्बीर जुज्वे पैकर खैरुल अनाम है, अहमद का पोर पोर अलैहिस्सलाम है। शब्बीर जुज्वे पैकर खैरुल अनाम है, अहमद का पोर पोर अलैहिस्सलाम है और अर्जो समा पे जिक्र शहे खासो आम है। अर्जो समा पे जिक्र शहे खासो आम है, ये फज़कुरूनी अज़कुरुकुम का मकाम है। अर्जो समा पे जिक्र शहे खासो आम है, ये फज़कुरूनी अज़कुरुकुम का मकाम है। और जन्नत को ढूंढते हो सुए करबला चलो, जन्नत को ढूंढते हो सुए करबला चलो, फिरदौस करबला की तरफ चंद गाम है। फिरदौस करबला की तरफ चंद गाम है और हक की पनाह गाह बना खैमाए हुसैन। हक की पनाह गाह बना खैमाए हुसैन, बुझते हुए चराग से नूरे दवाम है। हक की पनाह गाह बना खैमाए हुसैन, बुझते हुए चराग से नूरे दवाम है। और गाजी अली की खामशी का अक्स है अगर, गाजी अली की खामशी का अक्स है अगर, जैनब
अली के हुस्न तकल्लुम का नाम है, गाजी अली की खामशी का अक्स है अगर, गाजी अली की खामशी का अक्स है अगर, जैनब अली के हुस्न तकल्लुम का नाम है, और जुमला हुकूक़े खुल्द हैं महफूज उनके नाम, जुमला हुकूक़े खुल्द हैं महफूज उनके नाम, तकसीम खुल्द उनके गुलामों का काम है, तकसीम खुल्द उनके गुलामों का काम है, और जिसके गुलू से खून नबी खाक पर गिरा, जिसके गुलू से खून नबी खाक पर गिरा, उस खस्ता तन बुरीदा बदन पर सलाम है, उस खस्ता तन बुरीदा बदन पर सलाम है, शब्बीर जुज़्वे पैकरे खैरुल अनाम है, अहमद का पोर पोर अलैहिस्सलाम है, बड़ी नवाजिश, बड़ी नवाजिश, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये थे जनाब सैयद बरीर अब्बास नकवी साहब, जो नज़्म व नसर की सूरत में अपने यादगार तारीख साज रुझान साज ख्यालात का इजहार कर रहे थे। इनके बाद मैं चंद अशआर पेश करूँ। लाजिम है इसलिए भी मवद्दत हुसैन की, लाजिम है इसलिए भी मवद्दत हुसैन की, मिलती है मुस्तफ़ा से शबाहत हुसैन की, दोनों को अजमतों का सजावार कर दिया, दोनों को अजमतों का सजावार कर दिया, सजदा हुसैन का है तिलावत हुसैन की, हर जुल्म के खिलाफ बहाना है लाजमी, हर जुल्म के खिलाफ बहाना है लाजमी, इंसान का लहू है अमानत हुसैन की, जो भी कहो बजा है मगर याद ये रहे, जो भी कहो बजा है मगर याद ये रहे, मफहूम करबला है ज़ियारत हुसैन की, जो भी कहो बजा है मगर याद ये रहे, मफहूम करबला है ज़ियारत हुसैन की, ऐ जान दिल लगा के सदा मरसिया कहो, ऐ जान दिल लगा के सदा मरसिया कहो, महशर में काम आएगी मिदहत हुसैन की। बेशक बेशक। तीन चार कतात हैं किताब, वो हुसैनी कितात ही नाम रखा हुआ। रस्ते खुले हैं बर्फ़ जमी आज भी नहीं, रस्ते खुले हैं बर्फ़ जमी आज भी नहीं, चश्मे जफा सिफत में नमी आज भी नहीं, रस्ते खुले हैं बर्फ़ जमी आज भी नहीं, चश्मे जफा सिफत में नमी आज भी नहीं, होशियार मोमनो ज़रा होशियार मोमनो, जग में यजीदियों की कमी आज भी नहीं, बहुत अच्छे। इंसान इंसान का वहम भी नहीं पहुंचा जहां कभी, इंसान का वहम भी नहीं पहुंचा जहां कभी, पाया गया वहां भी सदा गम हुसैन का, इंसान का वहम भी नहीं पहुंचा जहां कभी, पाया गया वहां भी सदा गम हुसैन का, गिरते हैं टूट टूट के तारे ज़मीन पर, करते हैं अहले अर्श भी मातम हुसैन का, करते हैं अहले अर्श भी मातम हुसैन का, बख्शिश का है ख़जाना अता की सबील है, बख्शिश का है ख़जाना अता की सबील है, सब्रे हुसैन असल में सब्रे जमील है, अरे वाह, बख्शिश का है ख़जाना, फिर पढ़िए, बख्शिश का है ख़जाना अता की सबील है, सब्रे हुसैन असल में सब्रे जमील है, क
करता हूँ रंजो दर्द की तलखीस, इसलिए ये उम्र मुख्तसर है कहानी तवील है। चारों तरफ फिजाओं में सुनते हैं बैन से, दस मुहर्रम का नक्शा सामने लाएं, चारों तरफ फिजाओं में सुनते हैं बैन से, मातम कुना है देख के हस्ती के नैन से, चारों तरफ फिजाओं में सुनते हैं बैन से, मातम कुना है देख के हस्ती के नैन से, सब अहले अर्श हो गए महरूम चैन से, करबल का आज गुस्ल है खूने हुसैन से। हर एक अहद ही मसरूफ़ आहोजारी है, हर एक अहद ही मसरूफ़ आहोजारी है, गमे हुसैन की कितनी कबीलदारी है। मैं शादिल शम्स साहब से इल्तमास गुजार हूँ कि आए बारगाह हुसैनी में अपना हदिया पेश करें। ज़मीं पे ढूंढा फलक पे देखा, कोई नहीं है हुसैन जैसा। ज़मीं पे ढूंढा फलक पे देखा, कोई नहीं है हुसैन जैसा, और हुसैन ही है हुसैन जैसा, कोई नहीं है हुसैन जैसा। और लुटा के राहे वफा में कुनबा, जिला जो दीने नबी को बख्शे। लुटा के राहे वफा में कुनबा, जिला जो दीने नबी को बख्शे, अजीम वाला हकीम व दाना, कोई नहीं है हुसैन जैसा। लुटा के राहे वफा में कुनबा, जिला जो दीने नबी को बख्शे, अजीम वाला हकीम व दाना, कोई नहीं है हुसैन जैसा। और हुसैनियत को जो मानता है, अजान उसकी नमाज उसकी। हुसैनियत को जो मानता है, अजान उसकी नमाज उसकी, नबी के सजदों ने ये बताया, कोई नहीं है हुसैन जैसा। हुसैनियत को जो मानता है, अजान उसकी नमाज उसकी, नबी के सजदों ने ये बताया, कोई नहीं है हुसैन जैसा। और हूँ हिंदू मुस्लिम या सिख ब्राह्मण, हूँ अहले मजहब या गैर मजहब, हूँ हिंदू मुस्लिम या सिख ब्राह्मण, हूँ अहले मजहब या गैर मजहब, ये सारी इंसानियत ने माना, कोई नहीं है हुसैन जैसा। ये सारी इंसानियत ने माना, कोई नहीं है हुसैन जैसा। और मैं क्या बताऊँ यजीद क्या था, खुदा ही बेहतर ये जानता है। मैं क्या बताऊँ यजीद क्या था, खुदा ही बेहतर ये जानता है, मैं जानता शाह दिल हूँ इतना, कोई नहीं है हुसैन जैसा। सुभानअल्लाह माशाअल्लाह। शादिल शम्स साहब अपना ईमान फरोज कलाम पेश कर रहे थे। एक शेर याद आ गया, कुंबा लुटा के जब्त में होना हुसैन का, कुंबा लुटा के जब्त में होना हुसैन का, सबको रुला गया है ना रोना हुसैन का। कुंबा लुटा के जब्त में होना हुसैन का, सबको रुला गया है ना रोना हुसैन का। अभी आपके सामने शादिल शम्स साहब अपना कलाम पेश फरमा रहे थे। इनके बाद मैं जिस शायर को दावत देने वाला हूँ, वो तारीफ़ इसलिए नहीं कर रहा किसी की मैं आज, के तारीफ़ें सब उसके लायक हैं जिन दो जहाँ पैदा किए, और वक्त की कमी के पेश नज़र मैं बहुत से अल्फाज, बहुत से फिकरात अपने ज़हन में दबा रहा हूँ। तो इसके साथ ही यहाँ एक वक्फे का वक्त हुआ चाहता है। वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं, कहीं जाइएगा नहीं।
सामिन और नाजरीन, वक्फे का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। हम दोबारा महफिल मुसालमा की तरफ आते हैं। इस बात की भी वजाहत करता चलूं कि आज के महफिल मुसालमा की सदारत मुल्क के मुमताज़ शायर डॉक्टर सगीर अहमद सगीर फरमा रहे हैं और मेहमान खसूसी की हैसियत से सियालकोट से तशरीफ लाए हुए जनाब जाहिद बुखारी साहब मैं दरमियान मौजूद हैं। इनके अलावा जो दूसरे शहरों से दोस्त तशरीफ़ लाए हुए हैं, आफसाबाद से शादिल शम साहब, सैद महमूद बिस्मिल लाहौर से, अली सदफ, इरफान सादिक लाहौर से, और जहद बुखारी साहब सियालकोट से, और आज की महफिल मुसालमा के सदर भी लाहौर से ताल्लुक़ रखते हैं। तो अभी आपके सामने बड़ा खूबसूरत कलाम पेश फरमा रहे थे जनाब शादिल शम साहब। इनके बाद इरफान सादिक तशरीफ लाते हैं और अपने कलाम से नवाजते हैं। चंद अशआर जी आज की महफिल मुसालमा के हवाले से। तेरे लुत्फ़ो अता की रोशनी है, तेरे लुत्फ़ो अता की रोशनी है, लहू में इंतहा की रोशनी है, लहू में इंतहा की रोशनी है, और मैं प्यासों की कहानी लिख रहा हूँ, मैं प्यासों की कहानी लिख रहा हूँ, कलम में किस बला की रोशनी है, मैं प्यासों की कहानी लिख रहा हूँ, कलम में किस बला की रोशनी है, और मेरी आंखों में खैमे जल रहे हैं, मेरी आंखों में खैमे जल रहे हैं, नजर में करबला की रोशनी है, मेरी आंखों में खैमे जल रहे हैं, नजर में करबला की रोशनी है, और अंधेरी रात में इरफान सादिक, अंधेरी रात में इरफान सादिक मेरे मुश्किल कुशा की रोशनी है, मेरे मुश्किल कुशा की रोशनी है, और तशना कामी का ये इल्ज़ाम उतारा जाए, तशना कामी का ये इल्ज़ाम उतारा जाए, एक समुंदर मेरे होंठों से गुजारा जाए, और मैं हुसैनी भी हूँ, तशना भी हूँ, सच्चा भी हूँ, मैं हुसैनी भी हूँ, तशना भी हूँ, सच्चा भी हूँ, मुझको पानी से बहुत दूर न मारा जाए, मुझको पानी से बहुत दूर न मारा जाए, और सीखो बुलंदियों का करीना हुसैन से, सीखो बुलंदियों का करीना हुसैन से, मिलता है आसमान का जीना हुसैन से, मिलता है आसमान का जीना हुसैन से, और चाहत है इतनी माहे मुहर्रम से इसलिए, चाहत है इतनी माहे मुहर्रम से इसलिए, पहचाना जाता है ये महीना हुसैन से, पहचाना जाता है ये महीना हुसैन से, चाहत है इतनी माहे मुहर्रम से इसलिए, पहचाना जाता है ये महीना हुसैन से, और हुब्बे नबी का किस तरह रखेंगे वो भरम, हुब्बे नबी का किस तरह रखेंगे वो भरम, रखते हैं अपने दिल में जो कीना हुसैन से, रखते हैं अपने दिल में जो कीना हुसैन से, और शाखे अबद से
फूटेगी खुशबू हुसैन की, शाहे अबद से फूटेगी खुशबू हुसैन की, सीखेगा हर जमाना करीना हुसैन से, सीखेगा हर जमाना करीना हुसैन से। और इरफान इस कदर मेरी निस्बत है मोतबर, इरफान इस कदर मेरी निस्बत है मोतबर, मरना हुसैन से मेरा जीना हुसैन से, मरना हुसैन से मेरा जीना हुसैन से। और दो शेर इजाजत के, चराग इसलिए शब को जलाने वाला हूँ, चराग इसलिए शब को बुझाने वाला हूँ, मैं रोशनी को नई समत लाने वाला हूँ। और फुराते असर तुझे याद है ना प्यास मेरी, फुराते असर तुझे याद है ना प्यास मेरी, मैं ऐसी आल में ऐसे घराने वाला हूँ, मैं ऐसी आल में ऐसे घराने वाला हूँ। ये था जनाब इरफान सादिक साहब, जो बारगाह हुसैनी में अपने कलाम पेश फरमा रहे थे। इनके बाद मैं हाफसाबाद से तशरीफ लाए हुए सैयद महमूद बिस्मिल से गुजारिश करता हूँ कि आएँ और बारगाह हुसैनी में अपना कलाम पेश करें। एक शेर, नमाज के सभी वारिस शहीद करके फिर, नमाज के सभी वारिस शहीद करके फिर, नमाजियों ने गुजारी नमाज हैरत है। और एक शेर के, जिस दम हुसैनी काफिला करबो बला में आ गया, जिस दम हुसैनी काफिला करबो बला में आ गया, दोनों जहां का जायचा करबो बला में आ गया, दोनों जहां का जायचा करबो बला में आ गया, और सर ने सिना की नोक पर जब की तलावत तो लगा, सर ने सिना की नोक पर जब की तलावत तो लगा, जैसे नबी का मोजेजा करबो बला में आ गया। दस मुहर्रम जेरे खंजर जावेदां सजदा हुआ, दस मुहर्रम जेरे खंजर जावेदां सजदा हुआ, यानी करबल की ज़मीन पर आसमां सजदा हुआ, यानी करबल की ज़मीन पर आसमां सजदा हुआ, और बंदगी के राज खोले यूं अली के लाल ने, बंदगी के राज खोले यूं अली के लाल ने, खालिके कौनों मकान का राजदां सजदा हुआ, और चूर जख्मों से बदन है और सजदे में हुसैन, चूर जख्मों से बदन है और सजदे में हुसैन, बस खुदा के दीन का वो पासबां सजदा हुआ, बस खुदा के दीन का वो पासबां सजदा हुआ, और एक सजदे पर फरिश्ते भी हुए हैरत में गुम, एक सजदे पर फरिश्ते भी हुए हैरत में गुम, अर्श से ता फर्श ऐसा है कहाँ सजदा हुआ, अर्श से ता फर्श ऐसा है कहाँ सजदा हुआ, और जिंदगी है बंदगी है आ गई है करबला, जिंदगी है बंदगी है आ गई है करबला, इस जहाँ से उस जहाँ तक रोशनी है करबला, इस जहाँ से उस जहाँ तक रोशनी है करबला, और असगरे मासूम तेरी तशनगी को आज भी, असगरे मासूम तेरी तशनगी को आज भी, सोचती है जब कभी तो कांपती है करबला, सोचती है जब कभी तो, असगरे मासूम तेरी तशनगी को आज भी, सोचती है जब कभी तो कांपती है करबला, और करबला से
करबला का फासिला है इस कदर, आखिरी शेर है कि करबला से करबला का फासिला है इस कदर, एक दिन में सर 72 मांगती है करबला, करबला से करबला का फासिला है इस कदर, एक दिन में सर 72 मांगती है करबला। बहुत शुक्रिया जी। ये थे सईद महमूद बिस्मिल, जो बारगाह है अमामत में अपना कलाम पेश फरमा रहे थे। मुझे सजदे के वाले दो शेर याद आ गए हैं। नमाज दिल की सच्ची दास्तां सजदे के नीचे है, नमाज दिल की सच्ची दास्तां सजदे के नीचे है, जमीन की बात छोड़ो आसमां सजदे के नीचे है। नमाज दिल की सच्ची दास्तां सजदे के नीचे है, जमीन की बात छोड़ो आसमां सजदे के नीचे है, हुसैन इब्ने अली तेरी इबादत सबसे आला है, मकान हाथों में है और ला मकान सजदे के नीचे। भी लाहौर से हमारे तशरीफ लाए हुए मेहमान जनाब अली सदफ साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो सईद शहदा के हजूर अपना कलाम पेश फरमाए। कैसी रोशन रात बना दी सूरज ने, कैसी रोशन रात बना दी सूरज ने, तारीकी को आग लगा दी सूरज ने। कैसी रोशन रात बना दी सूरज ने, तारीकी को आग लगा दी सूरज ने, लेकर हाथों में एक नन्हे जुगनू को, लेकर हाथों में एक नन्हे जुगनू को, जुल्मत की दीवार गिरा दी सूरज ने। किरणों से तासीर अता की करबल को, किरणों से तासीर अता की करबल को, और मट्टी अक्सीर बना दी सूरज ने, और मट्टी अक्सीर बना दी सूरज ने, और लहजा भर बस उतरा हुर के सीने में, लहजा भर बस उतरा हुर के सीने में, और जन्नत की राह दिखा दी सूरज ने, और एक उजाला ख़त्म हुआ तो दूजे की। हामिर नाज़रीन, यहाँ एक वक्फे का वक्त हुआ चाहता है, वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं। ज़ुल्म सितम की ये दास्तां बहुत पुरानी है, हर दौर में हलाकू टीपू सिकंदर ने एक तारीख लिखी है। ये जुल्म इंसाफ का सफर कभी ना रुकेगा। आज भी पुलिस अदलिया हुक्मरान होने के बावजूद इंसाफ नहीं, हकामे बाला तक मजलूम की रसाई क्यों नहीं। रेड न्यूज बनेगा आपकी आवाज, लड़ेगा हक की खातर और करेंगे पर्दाफाश हर जालम का। देखते रहे प्रोग्राम जुल्म और सितम सिर्फ रेड न्यूज पर सिकंदर मुगल के साथ। सामिन नाज़रीन, वक्फे का वक्त खत्म हुआ जाता है, हम महफिल मुसालमा की तरफ दोबारा आते हैं। अभी आपके सामने अली सदफ जो अपना कलाम पेश फरमा रहे थे, मैं उनसे इल्तमास करता हूँ कि वो अपना कलाम दोबारा सुनाए। शुक्रिया जनाब। नामे खुदा पे दे के दुलारे इमाम ने, नामे खुदा पे दे के दुलारे इमाम ने, सजदा किया फुरात किनारे इमाम ने, और फिर तीरगी के हौसले दम तोड़ने लगे, फिर तीरगी के हौसले दम तोड़ने लगे, जब करबला में चांद उतारे इमाम ने। चांद बहुत,
फिर तीरगी के हौसले दम तोड़ने लगे, जब तीरगी फिर तीरगी के हौसले दम तोड़ने लगे, जब करबला में चांद उतारे इमाम ने, और जिनसे रसूल दीन का मुअत्तर था गुलसिता, जिनसे रसूल दीन का मुअत्तर था गुलसिता, वो सब गुलाब दीन पे वारे इमाम ने, वो सब गुलाब दीन पे वारे इमाम ने, और पौधे कायाम में थे जबल थे कऊद में, पौधे कायाम में थे जबल थे कऊद में, नेज़े पे जब पड़े थे सिपारे इमाम ने, और अफशाए राज़े हक़ो विलायत के वास्ते, अफशाए राज़े हक़ो विलायत के वास्ते, कुछ अक्स आईने पे उतारे इमाम ने, कुछ अक्स आईने पे उतारे इमाम ने, और बहता है अब फुरात हर मोमिन की आँख से, बहता है अब फुरात हर मोमिन की आँख से, ऐसे बदल के रख दिए धारे इमाम ने, ऐसे बदल के रख दिए धारे इमाम ने, और मांगी शबे तवील ने जब रोशनी सदफ, मांगी शबे तवील ने जब रोशनी सदफ, दामन पे लाके रख दिए तारे इमाम ने, नामे खुदा पे दे के दुलारे इमाम ने, सजदा किया फुरात किनारे इमाम ने। जनाब अली सदफ साहब अपना कलाम पेश कर रहे थे। इनके बाद आज की महफिल मुसालमा के मेहमान खुसूसी जो सियालकोट से तशरीफ लाए हैं, जनाब जाहद बुखारी साहब अपना कलाम पेश करने के लिए हाजिर होते हैं। जनाब जाहद बुखारी साहब। ए हुसैन अहले सुखन, वो तमाम तेरे हैं। ए हुसैन अहले सुखन, ए हुसैन अहले सुखन, वो तमाम तेरे हैं जो सलाम कहते हैं, और गुलाम तेरे हैं जो सलाम कहते हैं, और गुलाम तेरे हैं। ए हुसैन इब्ने अली, सब मुकाम तेरे हैं। ए हुसैन इब्ने अली, ए हुसैन इब्ने अली, सब मुकाम तेरे हैं। फर्शो अर्श पर किसे सुबह शाम तेरे हैं, फर्शो अर्श पर किसे सुबह शाम तेरे हैं। और शेर देखिए, दिन की रोशनी है तू, सुबह का उजाला है, दिन की रोशनी है तू, दिन की रोशनी है तू, सुबह का उजाला है, शायद इसलिए दुश्मन अहले शाम तेरे हैं, शायद ये दुश्मन अहले शाम तेरे हैं। बरछियों की छाँव में तूने पढ़ी थी नमाज, बरछियों की छाँव में, बरछियों की छाँव में तूने एक पढ़ी थी नमाज, उसके बाद
सब सजदे उसके बाद सब सजदे सब कयाम तेरे उसके बाद बहुत शुक्रिया बरछियों की छांव में तूने एक पढ़ी थी नमाज उसके बाद सब सजदे सब कयाम तेरे हैं उसके बाद सब सजदे और शेर देखिए कौन दिल के टुकड़ों को यूं निसार करता है कौन दिल के टुकड़ों को यूं निसार करता है कौन दिल के टुकड़ों को यूं निसार करता है फातिमा के लगते जिगर फातिमा के लगते जिगर ये तो काम तेरे हैं फातिमा के लगते जिगर ये तो काम तेरे हैं तेरी याद में मौला किस कदर बहाए हैं अश्क तेरी याद में मौला तेरी याद में मौला किस कदर बहाए हैं अश्क बच गए हैं जो आंसू बच गए हैं जो आंसू ये भी नाम तेरे हैं बच गए हैं जो आंसू ये भी नाम तेरे हैं कह देंगे तेरे नाना ऐ मेरे दुलारे हुसैन कह देंगे तेरे नाना ऐ मेरे दुलारे हुसैन चाहे तू पिला जिसको चाहे तू पिला जिसको सारे जाम तेरे हैं चाहे तू पिला जिसको सारे जाम तेरे हैं और मक्ता समाज फरमाइएगा जाहिद ऐन मुमकिन है हश्र में वो तुझसे कहें जाहिद ऐन मुमकिन है जाहिद ऐन मुमकिन है हश्र में वो तुझसे कहें किस लिए तू डरता है किस लिए तू डरता है हम इमाम तेरे हैं किस लिए तू डरता है हम इमाम तेरे हैं ए हुसैन अहले सुखन वो तमाम तेरे हैं जो सलाम कहते हैं और गुलाम तेरे हैं आज के महफिल मुसालमा के मेहमान खुसूसी सैयद जाहिद बुखारी साहब अपना कलाम हुसैनी बारगाह में पेश फरमा रहे थे और अब आज के आखिरी शायर यानी सदर मोहतरम मुल्क के मुमताज़ शायर सोशल मीडिया के मुतहरक तरीन इंसान जनाब डॉक्टर सगीर अहमद सगीर से अर्ज़ गुज़ार हूँ कि आए बारगाह हुसैनी में अपना कलाम पेश करें कि आपकी खाक पास नस्बत है आपकी खाक पास नस्बत है यूं शहे दोसरा से नस्बत है
आपकी खाके पास से निस्बत है, यूं शहे दोसरा से निस्बत है, और मैं नबी पर सलाम पढ़ता हूँ, मैं नबी पर सलाम पढ़ता हूँ, कितनी प्यारी खुदा से निस्बत है। मैं नबी पर सलाम पढ़ता हूँ, कितनी प्यारी खुदा से निस्बत है, और फूल तोड़ा न कीजिए साहब, फूल तोड़ा न कीजिए साहब, इनकी कर्बोपला से निस्बत है। फूल तोड़ा न कीजिए साहब, इनकी कर्बोबला से निस्बत है, और इसमें अहमद है नाम का हिस्सा, इसमें अहमद सगीर अहमद, इसमें अहमद है नाम का हिस्सा, अहमद मुज्तबा से निस्बत है। फूल तोड़ा न कीजिए साहब, इनकी कर्बोबला से निस्बत है। और एक शेर और देखिएगा करबला के हवाले से, कि मैं काश देर से पैदा हुआ नहीं होता, मैं काश देर से पैदा हुआ नहीं होता, मैं करबला में निकलता अली अली करते, मैं काश देर से पैदा हुआ नहीं होता, मैं करबला में निकलता अली अली करते। और किसी को दो शेर और देखिए, किसी को दान कर दें तो हुनर वापस नहीं लेते, किसी को दान कर दें तो हुनर वापस नहीं लेते, कि जैसे फूल अपने ही शजर वापस नहीं लेते, किसी को दान कर दें तो हुनर वापस नहीं लेते, कि जैसे फूल अपने ही शजर वापस नहीं लेते। हमें शब्बीर ने एक रोज़ ये नुक्ता बताया था, हमें शब्बीर ने एक रोज़ ये नुक्ता बताया था, अगर सजदे में सर रख दें तो सर वापस नहीं लेते। हमें शब्बीर ने एक रोज़ ये नुक्ता बताया था, अगर सजदे में सर रख दें तो सर वापस नहीं लेते। बहुत शुक्रिया। और बयान कैसे करें, बयान कैसे करें, क्या हसब हुसैन का है, बयान कैसे करें, क्या हसब हुसैन का है, नबी हुसैन के हैं और रब हुसैन का है। बयान कैसे करें, क्या हसब हुसैन का है, नबी हुसैन के हैं और रब हुसैन का है। और शेर देखिएगा, जो दीन ये हिस्ट्री इसमें बोलेगी कि बयान कैसे करें, क्या हसब हुसैन का है, नबी हुसैन के हैं और रब हुसैन का है, जो दीन नबी ने दिया था हुसैन तक आया, जो दीन नबी ने दिया था हुसैन तक आया, जो दीन हमको मिला है वो अब हुसैन का है, जो दीन नबी ने दिया था, जो दीन नबी ने दिया था हुसैन तक आया, जो दीन हमको मिला है वो अब हुसैन का है। वक्त बहुत हो चुका है, बहुत शुक्रिया, वक्त बहुत हो चुका है, इसलिए इजाज़त चाहता हूँ। नजफ तो है मगर अहले नजफ नहीं कोई, नजफ तो है मगर अहले नजफ नहीं कोई, इसी सबब से हमारी तरफ नहीं कोई, नजफ तो है मगर अहले नजफ नहीं कोई, इसीलिए इसी सबब से हमारी तरफ नहीं कोई, और हुसैनियों को ज़रूरत है अब भी तेरी हुसैन, हुसैनियों को ज़रूरत है अब भी तेरी हुसैन, के तुझसा एक भी सालार सफ नहीं कोई, के तुझसा एक भी सालार सफ नहीं कोई। और बहुत शुक्रिया। मैं एक सलाम के चंद अशआर पेश करता हूँ, कि मुझे भी दर पे बुलाएं इमाम आली मकाम, दुआया सलाम, मुझे भी दर पे बुलाएं इमाम आली मकाम, मुझे भी अपना बनाएं गुलाम आली मकाम, मुझे भी दर पे बुलाएं इमाम आली मकाम, मुझे भी अपना बनाएं गुलाम
आली मकाम और इमाम और भी होंगे ये मानते हैं मगर, इमाम और भी होंगे ये मानते हैं मगर, हमारा तो है फकत एक इमाम आली मकाम। बहुत शुक्रिया। हमारा तो है फकत एक इमाम आली मकाम, और ऐ रहरवाने नजफ ये सफ़र मुबारक हो, ऐ रहरवाने नजफ ये सफ़र मुबारक हो, मेरी तरफ से भी कहना सलाम आली मकाम, मेरी तरफ से भी कहना सलाम आली मकाम, और कबूलियत का सवाली अता का तालिब है, कबूलियत का सवाली अता का तालिब है, ये मेरा गिरिया बसद एहतराम आली मकाम, ये मेरा गिरिया बसद एहतराम आली मकाम, मुझे भी दर पे बुला लें इमाम आली मकाम, मुझे भी अपना बनाएं गुलाम आली मकाम। आप अहबाब का बहुत बहुत शुक्रिया। सदर महफिल मुसालमा जनाब डॉक्टर सगीर अहमद सगीर अपना कलाम पेश कर रहे थे। शहीद व शहदा जिगर गोशा बतूल के लिए हज़ारों सलाम, हज़ारों दरूद, हमारी तमाम सलाहियतें उनके नाम, हमारा तमाम करोफर उनके नाम। इसके साथ ही महफिल मुसालमा अपने इख्तिताम को पहुंचती है। इस शेर के साथ, दुखी दिलों को चैन है, दुखी दिलों को चैन है, गली गली है करबला, दुखी दिलों को चैन है, गली गली है करबला, गली गली हुसैन है, गली गली है करबला। शुक्रिया।